हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है गौतम एक्सपर्ट्स में। आपको मैं बताऊंगा कि आपने थंबनेल में देख के तो समझ लिया होगा दोस्तों ये वीडियो में क्या होने वाला है। मैंने आपको बताया कि बैकग्राउंड म्यूजिक कैसे लेने हैं और कहां से लेने हैं दोस्तों, सब बताऊंगा। पहले इस वीडियो को ध्यान से देख लेना एंड आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक कर देना। पहले इस वीडियो को देखो, आपको मैं सारे जो है बैकग्राउंड म्यूजिक बता दूंगा कौन कौन से आपको लेने हैं। चलिए दोस्तों पहले वीडियो को देख लो। आपने सारे म्यूज़िक सुन लिए होंगे और ध्यान से सुन लिए होंगे। आपको मैं ये बताता हूँ कि ये डाउनलोड कहाँ से करना है एंड ये नो कॉपीराइट्स वाले म्यूज़िक्स हैं। यहाँ पर कोई भी कॉपीराइट नहीं आने वाला है इन इफेक्ट्स म्यूज़िक पर। एंड ये म्यूज़िक का भी काम करेंगे। आपकी जो इफेक्ट वीडियो के अंदर इफेक्ट लगेगा बैकग्राउंड में, वो भी आपका ये काम करेंगे। बहुत सारे हैं दोस्तों, पैकेज मिल जाएगा आपको पूरा। पहले आपको क्या करना है, हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में जो आपको चले जाना है, वहाँ पे आपको एक वेबसाइट मिलेगी। फिर आपको वेबसाइट पे क्लिक करके विजिट करना है। फिर विजिट करके आपको यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन देगा, वो भी फ्री में। आपका यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं लगने वाला है, फ्री में होएगा सब काम। यहाँ पर जाके जल्दी से जल्दी फटाफट डाउनलोड करिए एंड म्यूजिक का आनंद लीजिए एंड वीडियो में अपना इफेक्ट लगाइए और वीडियो को बनाइए। चलिए दोस्तों, ऐसे ही न्यू वीडियो के साथ एंड न्यू टिप्स वीडियो के साथ आपको मिलते रहेंगे। इसके लिए जय हिंद, जय भारत।